आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके इन्फिनिक्स फ़ोन में कॉल करने पर आवाज़ नहीं आ रहा है, कॉल करने पर आवाज़ नहीं आता है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। इसके लिए फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स में नीचे आइए। नीचे आने पर ये ऐप्स या फिर ऐप मैनेजर, ऐप मैनेजमेंट आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर ये ऐप लिस्ट आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब मोबाइल के सारे ऐप्स आएंगे। नीचे आइए। नीचे आने पर आएगा डायलर या फिर आपके मोबाइल का फ़ोन ऐप, तो ये फ़ोन आएगा या फिर डायलर आएगा, फ़ोन नाम से आएगा, तो ये फ़ोन पे क्लिक करिए। नीचे फोर्स स्टॉप ओके करिए। ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए। नीचे क्लियर कैशे करिए, क्लियर स्टोरेज करिए, डिलीट या फिर ओके करिए। ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होगा। तो ये करने के बाद बैक आइए और बैक आने पर ऊपर आएगा ये ब्लूटूथ पे क्लिक करिए। अगर आपका फ़ोन किसी ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्ट है तो उसे डिस्कनेक्ट करिए, या फिर ब्लूटूथ ऑन है तो ऑफ करिए। बैक आइए। सेटिंग में नीचे आ जाइए। नीचे आने पर ये सिस्टम पे क्लिक करिए। नीचे आइए, रीसेट आएगा, रीसेट फ़ोन, इस पे क्लिक करिए। यह आएगा रीसेट कैलिब्रेशन पैरामीटर्स या फिर रीसेट ऑल सेटिंग्स आएगा। तो फ़ोन रीसेट नहीं करेंगे, बस सेटिंग्स रीसेट करेंगे। रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट कैलिब्रेशन पैरामीटर्स आएगा, इस पे क्लिक करिए। नीचे ओके करिए। कुछ डेटा डिलीट रीसेट नहीं होगा। ओके करेंगे तो आपका फ़ोन एक बार रीस्टार्ट होगा और 10 से 20 सेकंड में अपने आप ऑन हो जाएगा। तो ओके करिए। ये करने के बाद अब चेक करेंगे, कॉल करने पर आवाज़ आ रहा है और फिर भी आवाज़ नहीं आएगा, तो एक बार अपने ईयरपीस को साफ़ करेंगे। तो यहाँ पे कॉल करने पर यहाँ से आवाज़ आता है, तो इसे एक ब्रश लेंगे और इस तरीके से थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे। तो इसे थोड़ा साफ करके देखिए, आपकी प्रॉब्लम हो सकता है ठीक हो जाएगी। और अगर नहीं होती है तो हो सकता है आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम है, ईयरपीस खराब है, तो वो आपको रिपेयर कराना पड़ेगा सर्विस सेंटर या फिर किसी मोबाइल की शॉप से। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।